ਇਹ ਗੁਰਬਾਣੀ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ ਸਾਡੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਫਰਮਾਈ ਹੋਈ ਹੈ ਪਰ ਆਓ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ ਇਸ ਬਾਣੀ ਦੀ ਝਲਕ ਕਿਸੇ ਕੌੜੇ ਦਰਖਤ ਤੇ ਪੈਗੀ ਉਹ ਮਿੱਠਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜੇ ਕਿਸੇ ਪੱਥਰ ਦਿਲ ਤੇ ਰਾਕਸ ਕੌੜੇ ਵਰਗਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਤੇ ਇਸ ਬਾਣੀ ਦੀ ਝਲਕ ਪਈ ਤਾਂ ਉਹ ਮੋਮ ਬਣ ਗਏ ਇਹ ਗੁਰੂ ਬਾਣੀ ਦੀ ਝਲਕ ਐਸੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਮਨੁੱਖ ਤੇ ਪੈ ਜਾਵੇ ਕਿਸੇ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਸ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਜੀਵਨ ਸਫਲ ਹੋ ਜਾਇਆ ਕਰਦਾ ਹੈ ਸੋ ਆਓ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ ਕੱਲ ਵੀ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਾਨੂੰ ਛਕ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਤੇ ਅਸੀਂ ਸੋਚਾਂ ਸੋਚਦੇ ਸਮਾਂ ਗਵਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਚਲਾਈ ਹੋਈ ਪ੍ਰਥਾ ਨੂੰ ਦਸਵੇਂ ਨਾਨਕ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੂੰ ਨਵੀਂ ਰੂਪ ਰੇਖਾ ਦੇਣ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਪਈ ਕਿਉਂ ਪੰਚਮ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੂੰ ਤੱਤੀਆਂ ਤਵੀਆਂ ਤੇ ਬੈਠਣ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਪਈ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਨੌਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੂੰ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਚਾਂਦਨੀ ਚੌਂਕ ਵਿੱਚ ਸੀਸ ਲਾਉਣਾ ਪਿਆ ਕਿਉਂ ਕਿਹਦੇ ਲਈ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਇਸ ਕੌਮ ਤੋਂ ਆਪਣਾ ਪਰਿਵਾਰ ਵਾਰ ਦਿੱਤਾ ਪਰਿਵਾਰ ਨਿਸ਼ਾਵਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿਹਦੇ ਲਈ ਕਿਉਂ ਪਰ ਸੋਚਣਾ ਸੀ ਕੀ ਆ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਕਿਉਂ ਇਸ ਕੌਮ ਤੋਂ ਆਪਣਾ ਪਰਿਵਾਰ ਵਾਰ ਦਿੱਤਾ ਪਰਿਵਾਰ ਨਿਸ਼ਾਵਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸਾਡੇ ਲਈ ਇੱਕ ਅਰਦਾਸ ਕਰਿਆ ਕਰਦੇ ਸਨ ਹੇ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਪ੍ਰਭੂ ਮੇਰਾ ਘਰ ਉੱਜੜ ਜਾਵੇ ਮੇਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਬਰਬਾਦ ਹੋ ਜਾਵੇ ਮੇਰਾ ਘਰ ਉੱਜੜ ਜਾਵੇ ਮੇਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਬਰਬਾਦ ਹੋ ਜਾਵੇ ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਆ ਨਾ ਇਹ ਹੱਸਦੀ ਵਸਦੀ ਰਹੇ ਬੋਲੋ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਗੱਜ ਕੇ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਲਾਲਚ ਸੀ ਕੋਈ ਲਾਲਚ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬਸ ਆਹੀ ਲਾਲਚ ਸੀ ਕਿ ਮੇਰੀ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਹੱਸਦੀ ਵਸਦੀ ਰਹੇ ਪਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਨੋਟ ਕਰਿਓ ਆਦਿ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਬਾਣੀ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਫਰਮਾਈ ਹੋਈ ਬਾਣੀ ਸਾਡੇ ਵੱਡਿਆਂ ਦੀ ਫਰਮਾਈ ਹੋਈ ਬਾਣੀ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ ਗੁਰਬਾਣੀ ਆਦਿ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੂੰ ਹਰ ਇੱਕ ਧਰਮ ਦਾ ਆਦਮੀ ਮੱਥਾ ਟੇਕਦਾ ਨਮਸਕਾਰ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕੋਈ ਵੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਧਰਮ ਦਾ ਆਦਮੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅੱਗੋਂ ਦੀ ਲੰਘਦਾ ਨਾ ਗੇਟ ਦੇ ਤੇ ਉਹ ਨਮਸਕਾਰ ਕਰਕੇ ਹੀ ਲੰਘਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਗੁਰਬਾਣੀ ਹੈ ਇਹ ਪਾਪ ਪਖੰਡਾਂ ਦਾ ਪਾਜ ਉਘੇੜਦੀ ਹੈ ਦੁੱਖਾਂ ਕਲੇਸ਼ਾਂ ਪਾਪਾਂ ਦਾ ਨਾਸ਼ ਕਰਦੀ ਹੈ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਪਰ ਆਓ ਗੁਰੂ ਦੇ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ ਮੈਂ ਨਾਲ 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 ਇਤਿਹਾਸ ਪੜ੍ਹਾਂ ਪ੍ਰਾਰੰਭ ਕਰਾਂ ਹੁਣ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਇਸ ਕੌਮ ਤੋਂ ਪਰਿਵਾਰ ਵਾਰ ਦਿੱਤਾ ਪਰਿਵਾਰ ਨਿਸ਼ਾਵਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਅਪਕਥਨੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨ ਪਰ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਬਿਰਾਜਮਾਨ ਹੈ ਪਰ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਪੰਡਤਾਂ ਨੂੰ ਵਕਤ ਪਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧਰਮ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਖਤਮ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਤੇ ਬੜੇ ਸ਼ਬਦ ਵਾਲੇ ਮੰਦਰਾਂ ਵਿੱਚ ਗਏ ਕਿਸੇ ਨੇ ਬਾਂਹ ਨਹੀਂ ਫੜੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਨਹੀਂ ਆਖਿਰਕਾਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਘਰ ਦੀ ਔਰਤ ਕਾ ਕੇ ਆਈ ਆ ਕੇ ਕਿਹਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਬੜੇ ਸ਼ਬਦ ਵਾਲੇ ਮੰਦਰਾਂ ਵਿੱਚ ਗਏ ਸਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਨਹੀਂ ਸਾਡੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਬਾਂਹ ਨਹੀਂ ਫੜੀ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਘਰ ਦੀ ਔਰਤ ਕਾ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਮਾਣ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ
कि तुसी साडा धर्म बचा सकते हो वरना होर कोई धर्म नहीं बचा सकता। पर आओ शहर लगता है जे सतगुरु पातशाह दिल्ली के चांदनी चौंक में शीस ना लाते ना तो साडा धर्म खत्म किया जाना सी। पर साडे बड़ियां दी कुर्बानियां नूं तकिए शहर लगता है अज तक राज हुंदा मुगला रंगणा गुजरां दा जिहना पटने आउंदे गुजरी दे दुलारे रौनक रहणी नहीं सी दिल्ली दे चांदनी चौंक दी जिहना बापू करदे दिल्ली वल तियारे गहमा गहमना होणी सी भरिया विच दीवाना दे ढाडी पा ना सकदे ढड्डां दे टणकारे फिर ढाडियां दे ढड्डां दे टणकारे वी नहीं सी पैणे। पर जरा उहनां दीआं साडे वड्डिआं दीआं कुर्बानियां नूं तकिए शहर लिखता है धन कुर्बानी तेरी बाजां वालिया बार दिता सारा परिवार देश तो कुर्बानी तेरी बाजा वालिया बार दिता सारा परिवार देश तो धन कुर्बानी तेरी बाजा वालिया बार दिता सारा परिवार देश तो
ਨਿਆਣੀ ਵਿੱਚ ਪਿਤਾ ਵਾਰਿਆ ਧਨ ਹੈ ਤੂੰ ਧਨ ਗੁਰੂ ਬਾਜਾ ਵਾਲਿਆ ਉਮਰ ਨਿਆਣੀ ਵਿੱਚ ਪਿਤਾ ਵਾਰਿਆ ਧਨ ਹੈ ਤੂੰ ਧਨ ਗੁਰੂ ਬਾਜਾ ਵਾਲਿਆ ਕਦੇ ਵੀ ਨਾ ਅਣਖੀ ਦਲੇਰ ਭੁੱਲਣੇ ਕਿਤੇ ਜੇੜ ਪਾਰ ਉਪਕਾਰ ਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਧਨ ਕੁਰਬਾਨੀ ਤੇਰੀ ਬਾਜਾ ਵਾਲਿਆ ਭਾਰਤ ਦਾ ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਧਨ ਕੁਰਬਾਨੀ ਤੇਰੀ ਬਾਜਾ ਵਾਲਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕਿਤੇ ਦੇਣ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਐਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦੀਆਂ ਐਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਐਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਕਿਸੇ ਦੀਆਂ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀਆਂ ਪਰ ਆਓ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਪਿਆਰੀ ਸਤ ਸੰਗਤ ਜੀ ਦੁਬਾਰਾ ਮੈਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂ ਦੀਵਾਨ ਦੀ ਪਰਾਰੰਭਤਾ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਪਹੁੰਚਣ ਦੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰੋ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਦੀਵਾਨ 'ਚ ਭੈਣਾਂ ਘੱਟ ਪਹੁੰਚੀਆਂ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਨਾ ਸੋਚੀਏ ਕਿ ਇਸ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਬਗਾਨਾ ਪਰਿਵਾਰ ਸਮਝ ਕੇ ਜਾਣਾ ਅਸੀਂ ਇਸ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਉਣਾ ਬਾਪੂ ਦੀ ਗੋਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਣਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ ਇਹ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਾ ਘਰ ਹੈ ਦਰ ਹੈ ਉੱਚਾ ਸੁੱਚਾ ਦਰਬਾਰ ਹੈ ਇਸ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਭੈਣ ਨੂੰ ਭੈਣ ਅਸਮਾਨ ਸਮਝਣਾ ਹੈ ਮਾਤ ਨੂੰ ਮਾਤ ਅਸਮਾਨ ਸਮਝਣਾ ਹੈ ਵੀਰ ਨੂੰ ਵੀਰ ਅਸਮਾਨ ਸਮਝਣਾ ਹੈ ਪਿਤਾ ਨੂੰ ਪਿਤਾ ਅਸਮਾਨ ਸਮਝਣਾ ਹੈ ਫਿਰ ਸਾਡਾ ਇੱਥੇ ਆਉਣ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਦੇ ਚਲੋ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਹੈ ਸੰਗਤਾਂ ਬਹੁਤ ਪਹੁੰਚਦੀਆਂ ਦੀਵਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੀਵਾਨ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਪੰਜ ਸੱਤ ਸਿੰਘ ਹੁੰਦੇ ਅਤੇ ਪੰਜ ਚਾਰ ਸਾਡੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਅਸੀਂ ਦਿਨ ਪਰ ਦਿਨ ਸਿੱਖੀ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੁੰਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਪਰ ਜੇ ਕਿਤੇ ਗਾਉਣ ਵਾਲੀ ਹੋਈ ਆਈ ਹੋਵੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਨੇੜੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਜਾਣਾ ਹੀ ਜਾਣਾ ਬਜ਼ੁਰਗ ਵੀ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੱਕ ਦੀ ਨਾਂ ਤੁਰਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੋਵੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਤੁਰ ਕੇ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਸਾਡੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਕੋਠੇ ਤੋੜਨ ਵਾਲੀਆਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਮਾਫ਼ ਕਰਿਓ ਇਹ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਐਸਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿੰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਲਵੋ ਕਿੰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਲਵੋ ਜੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਐਸਾ ਇਤਿਹਾਸ ਹੈਗਾ ਤਾਂ ਦੱਸੋ ਕਿਸੇ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪਰ ਅਸੀਂ ਉਸ ਵਕਤ ਉੱਧਰ ਨੂੰ ਤੁਰ ਜਾਂਦੇ ਚੰਗੇ ਪਾਸੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਮਾਫ਼ ਕਰਿਓ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਧਾਰਮਿਕ ਦੀਵਾਨ ਕਿਤੇ ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੇ ਆ ਨਾ ਤੇ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਹੁਮ ਹਵਾ ਕੇ ਪਹੁੰਚਿਆ ਕਰੋ ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਪਿਆਰੀ ਸਤ ਸੰਗਤ ਜੀਓ ਆਓ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਮਾਂ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੀ ਹੈ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਥੇ ਵਾਸਤੇ 2 ਘੰਟੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਪਰ ਹੁਣ ਸਮੇਂ ਦੀ ਕਦਰ ਕਰਨਾ ਉਹ ਸਾਡਾ ਵੀ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਜਿੰਨਾ ਸਮਾਂ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਕਲੋਜ਼ ਕਰਨਾ ਸਮੇਂ ਨੂੰ ਪਰ ਆਓ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ ਹੁਣ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਆਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਖੰਡੇ ਬਾਟੇ ਦੀ ਪਹੁਲ ਤਿਆਰ ਕਰਵਾਈ ਪਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਨੌਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਚਾਂਦਨੀ ਚੌਂਕ ਵਿੱਚ 11 ਨਵੰਬਰ 1675 ਈਸਵੀ ਨੂੰ 1732 ਬਿਕਰਮੀ ਨੂੰ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਚੌਂਦਰੀ ਚੌਂਕ ਵਿੱਚ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਪਰ ਭਾਈ ਜਗਤਾ ਸਮਾਂ ਵਿਚਾਰ ਕੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਪਾਵਨ ਸੀਸ ਲੈ ਕੇ ਆਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਪਹੁੰਚਿਆ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀਆਂ ਹਦਾਇਤਾਂ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਪਾਵਨ ਸੀਸ ਦਾ ਸੰਸਕਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਪਿੱਛੇ ਲੱਖੀ ਝਾਂ ਬਣਜਾਰੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਗੱਡੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਕੇ ਧਰ ਨੂੰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਧਰ ਨੂੰ
गड्ढे विच रख के अपने घर लै गया। जिहड़ी झुग्गी विच रहिंदा सी उस दे विच रख के गुरु साहब जी दे धड़ दा संस्कार कर दिता ते बाद दे विच रौला पा दिता, लोको मेरे घर नूं अग लग गई, मेरे घर नूं अग लग गई। जिथे साडे गुरु साहब दीआं वड्डीआं कुरबानीआं ने उत्थे उहनां दे अनन प्यारे सिखां दीआं भी कुरबानीआं ने। पर ध्यान देना, गुरु जी दे पावन शीश तों बाद सतगुरु पातशाह कहिंदे कुछ उच्च कोटी दी पहाड़ी ते जावरा जी, ते थोड़े समय बाद थले आए संगतां बैठीआं, भाई जैता बैठा, गल्लां बातां चल गईआं ते जैते नूं पुछिआ, जैतिआ जदों गुरु पिता जी नूं शहीद कीता गया उस वक्त किन्ने सिख सन, ते भाई जैते दे मुख दे विचों निकलिआ सतगुरु पातशाह सिख ते बहुत सन पर तुहाडे सिखां दी पहचान नहीं आ रही। सतगुरु पातशाह दे अखियां दे विच रंग भरिआ आ जदों इह गल सुणी ना, जैतिआ साडे सिखां दी पहचान नहीं आ रही सी। हाँ सतगुरु पातशाह तुहाडे सिखां दी पहचान नहीं आ रही सी। फिर सतगुरु पातशाह ने की फरमाया, जैतिआ अज तो बाद मैं ऐसा सिख सजावांगा, ऐसा सिंह सजावांगा, जो मेरा सिख होवेगा, सिंह होवेगा, वो लखां दे विच खड़ा नजर आ जा करेगा। बोलो सारी संगत गज के सतनाम श्री वाहिगुरु। उन्हां दिनां दे विच हिंदुआं दा पुराना त्यौहार बैसाखी दा आ रहा सी। ये जिहड़ी दिवाली है ये भी हिंदुआं दा पुराना त्यौहार है। होली है जिहड़ी ये भी हिंदुआं दा पुराना त्यौहार है। जिहड़ी बैसाखी है ये भी हिंदुआं दा पुराना त्यौहार है। पर सतगुरु पातशाह जिवें जिवें बैसाखी आउंदी रही ते जिवें जिवें साडे सतगुरु पातशाह दी जोत आउंदी रही ते ओह उहनां त्यौहारां नूं सिक्खी दे रूप विच बदल दे रहे। बोलो सारी संगत गज के सतनाम श्री वाहिगुरु। 1699 दी बैसाखी आ रही सी, कहिंदे आनंदपुर साहब दे नाल इक रवालसर तीर्थ है। सतगुरु पातशाह उत्थे संगतां नूं समत देण दे लई गए ते बहुत भारी कट सी ते लाणनावां करे, कहिण लगे गुरमुख प्यारिओ जिहड़ा ऐतकां बैसाखी दा विशेष त्यौहार आ रिहा है, ये आपां 1699 दा विशेष मनाउणा है, ते जे तुसीं विशेष मनाउणा चाहुंदे हो ता फिर सारे वाहां खड़ियां करो। जिन्हें पंडाल दे विच बैठी सी ना, फिर एक एक वाह नहीं खड़ी कीती, सारिआं ने दोनों दोनों वाहां खड़ियां कर दित्तियां। बोलो सारी संगत गज के सतनाम श्री वाहिगुरु। 1699 दी बैसाखी वाले दिन 80-85 हज़ार दे इकट्ठ नूं संबोधन करदिआं सतगुरु पातशाह ने की कहा सी कि गुरमुख प्यारिओ आ तलवार मेरी अज एक सिर दी मंग करदी आ, तुहाडे विचों उठो कोई सुरमा जोधा। फिर कौन उठिआ? कहिंदे लाहौर दे रहिण वाला खत्रियां दा मुंडा, उहदा नाम आ दया राम। आया आके कहिण लगा, सतगुरु पातशाह खिमा करना, माफ करना, मेरा सिर हाजिर है। सतगुरु पातशाह ने फड़िया बाहों तंबू अंदर लै गए, भाणा मरताया, तलवार चली, आवाज आई, फटाफट उसे जगह ते फेरन करे, उस जगह ते फेरन करे। खून की भिजी तलवार है, तलवार की नोक दे विचों गर्म गर्म खून दियां बूंदा टपक रहीआं ने। वेखण वाले दे दिल हलगे ते सोचण वाले सोच रहे ने विच बैठे, कहिंदे जंगां जुद्धां दे विच लड़के मर जाणा वखरी गल है, पर कहिंदे इउं ते सिर देणा भी औखा है। अजे ते गुरु जी यही कह रहे ने कि मेरी तलवार सिर मंगदी है, उठो तुहाडे विच, जे किते ना लैके बुलाउण लग पए ना ते जवाब देणा औखा हो जाऊगा। सारे खिसक चले, कहिंदे 80-85 हज़ार दे इकट्ठ दे विचों पंज नेत्रे सिर देण वाले, भाई दया राम, भाई धर्मचंद, भाई हिम्मत राय, भाई मोहकम चंद, भाई हिम्मत राय, भाई मोहकम चंद ते भाई साहब चंद, पंजा ने सतगुरु पातशाह नूं सिर अर्पण कर दिता। जिहड़ी सिर मंगण वाली तलवार सी ਉਹ ਮਿਆਨ ਵਿੱਚ ਪੈ ਗਈ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਕੁਝ ਸਮਾਂ ਲਾ ਦਿੱਤਾ ਉੱਥੇ। ਫਿਰ ਪੰਜਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ
पवित्र जल लिया, पवित्र पवित्र जल दे छिटे मारे पंजा नूं सुरजीत किया। बोलो सारी संगत गज के सतनाम श्री वाहिगुरु। पंजा नूं केसरी रंग दियां पहचाकां पहनाईयां गईयां, केसरी रंग दियां दस्तारां सजाईयां गईयां, गात्रे उत्तों दी पवाई गए ते स्टेज ते लिआ के खड़ा कर दित्ता। ते जिहड़े झाड़ियां बूटियां विच लुके बैठे सी ना, जाके कहण लगे आपां तां यार इवें उठ के चले गए, ਇਹ ਤੇ ਖੇਡ ਹੀ ਅਨੋਖੀ ਖੇਡੀ ਆ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ, ਤੇ ਹੁਣ ਕਿਹੜਾ ਮੂੰਹ ਲੱਗ ਕੇ ਚੱਲਾਂਗੇ। ਵਿੱਚ ਕਹਿਣ ਵਾਲੇ ਵੀ ਹੁੰਦੇ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ, ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਦੇਖੀ ਜਾਊ ਕੀ ਕਹਿਣਗੇ। ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਆਏ, ਹੱਥ ਜੋੜੇ, ਆ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਖਿਮਾ ਕਰਨਾ ਮਾਫ ਕਰਨਾ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਆਰੇ ਸਿੱਖਾਂ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰਿਓ, ਅਸੀਂ ਡਰਦੇ ਚਲੇ ਗਏ ਸੀ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਾਓ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਸਮਾਂ ਬਣਨ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਭੱਜ ਭੱਜ ਚੱਲੇ ਸੀ। ਪਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਫਿਰ ਕੀ ਕਿਹਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜਾਓ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਪਿਆਰੇ ਸਿੱਖ ਹੋ। ਬੋਲੋ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਗੱਜ ਕੇ ਸਤਨਾਮ ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਆਓ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਪੰਜਾਂ ਨੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਾਇਆ, ਪੰਜ ਬਾਣੀਆਂ ਪੜ੍ਹੀਆਂ, ਜਪ ਜੀ ਸਾਹਿਬ, ਜਾਪ ਸਾਹਿਬ, ਸਵਈਏ, ਚੌਪਈ ਸਾਹਿਬ, ਆਨੰਦ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪਾਠ ਹੋਇਆ, ਖੰਡੇ ਬਾਟੇ ਦੀ ਪਹੁਲ ਤਿਆਰ ਹੋਈ, ਪੰਜਾਂ ਨੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਾਇਆ। ਪਹਿਲਾ ਸਿਰ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਦਇਆ ਰਾਮ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਾਇਆ, ਪੰਜ ਪੰਜ ਚੂਲੇ ਸਿਰ ਵਿੱਚ ਪਾ ਦਿੱਤੇ, ਪੰਜ ਪੰਜ ਛਿੱਟੇ ਅੱਖੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਦਿੱਤੇ, ਪੰਜ ਪੰਜ ਘੁੱਟ ਪਲਾ ਦਿੱਤੇ। ਤੇ ਫਿਰ ਦਇਆ ਰਾਮ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ, ਦਇਆ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬੋਲੋ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਰਾਮ ਕੱਟ ਦਿੱਤਾ, ਸਿੰਘ ਨਹੀਂ ਲਾਇਆ। ਪੰਜਾਂ ਦੇ ਨਾਵਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਚੰਦ ਲੱਗਦਾ, ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਦਾਸ ਲੱਗਦਾ, ਪੰਜਾਂ ਦੇ ਨਾਵਾਂ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਰਾਮ ਚੰਦ ਕੱਟ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਸਿੰਘ ਦਾ ਖਿਤਾਬ ਦੇ ਦਿੱਤਾ, ਸ਼ੇਰ ਦਾ ਖਿਤਾਬ ਦੇ ਦਿੱਤਾ। ਪੰਜਾਂ ਨੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਾ ਕੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਦਇਆ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਵੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ, ਮੇਰੇ ਨਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਗੋਬਿੰਦ ਰਾਏ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, ਰਾਏ ਕੱਟ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਸਿੰਘ ਬਣਾ ਦਿਓ। ਇਹ ਆਪਾਂ ਸੁਣਦੇ ਵੀ ਹਾਂ, ਇਹ ਆਪਾਂ ਸੁਣਦੇ ਵੀ ਹਾਂ ਅਤੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਵੀ ਹਾਂ। ਦਇਆ ਸਿੰਘ ਨੇ ਸਵਾਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਖੰਡੇ ਬਾਟੇ ਦੀ ਪਹੁਲ ਲਈ ਹੈ, ਇਹ ਅਸੀਂ ਸਿਰ ਦੇ ਕੇ ਲਈਏ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਦਿਓਗੇ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਦਇਆ ਸਿੰਘ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਆਪਣੇ ਸਿਰ ਦੇ ਕੇ ਇਹ ਖੰਡੇ ਬਾਟੇ ਦੀ ਦਾਤ ਲਈ ਹੈ ਨਾ, ਪਹੁਲ ਲਈ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਫਿਰ ਆਪਣਾ ਇਸ ਕੌਮ ਤੋਂ ਪਰਿਵਾਰ ਵਾਰ ਦੇਂਗੇ, ਪਰਿਵਾਰ ਨਿਸ਼ਾਵਰ ਕਰਦੇ ਮੰਗੇ। ਬੋਲੋ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਗੱਜ ਕੇ ਸਤਨਾਮ ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਜਿਹੜਾ ਕਿਹਾ ਉਹ ਕਰਕੇ ਵਿਖਾਇਆ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ। ਅੱਜ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਸਿੰਘ ਇੱਥੇ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਖੜ ਕੇ ਵਾਅਦਾ ਕਰ ਜਾਵੇ ਨਾ, ਉਹ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਨਾ ਹੀ ਪੂਰਾ ਕਰ ਸਕਣਾ, ਉਹ ਬਗਾਨੇ ਹੱਥ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਪਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਦੀ ਦਾਤ ਦੇ ਕੇ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਗਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਲਾਮੀ ਦੇ ਸਿੰਬਲ ਪਾਏ ਹੋਏ ਸੀ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਲਾਹ ਦਿੱਤੇ, ਸਾਨੂੰ ਗੁਲਾਮੀ ਦੇ ਸੰਗਲਾਂ ਤੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਵਾਇਆ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ। ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਗਤਾਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਣ ਲੱਗ ਪਈਆਂ। ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਪਹਾੜੀ ਰਾਜੇ ਹਿੰਦੂ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਤੇ ਸਾਡਾ ਵੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਣ ਨੂੰ, ਪਰ ਸਾਡੀਆਂ ਕੋਈ ਸ਼ਰਤਾਂ ਨੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਦੱਸੋ ਗੁਰਮੁਖ ਪਿਆਰਿਓ ਕਿਹੜੀਆਂ ਸ਼ਰਤਾਂ ਨੇ ਦੱਸੋ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਸ਼ਰਤਾਂ ਨਾ ਸੰਗੋ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਦੱਸੋ। ਪਹਾੜੀ ਰਾਜੇ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਾਡੀਆਂ ਸ਼ਰਤਾਂ ਇਹ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਬਾਟੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੀਚ ਜਾਤ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਵੱਡੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਸਾਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਨਹੀਂ। ਅਸੀਂ ਸਵਰਨ ਜਾਤੀ ਦੇ ਲੋਕ ਹਾਂ, ਉੱਚੀ ਕੁਲ ਦੇ ਲੋਕ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਨੀਵੀਆਂ ਜਾਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੁਝ ਖਾ ਪੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਸਾਡੇ ਲਈ ਵੱਖਰਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਵੱਖਰਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਹਿੰਦੂਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕੀ ਸ਼ਰਤਾਂ ਨੇ, ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਾਡੀਆਂ ਸ਼ਰਤਾਂ ਵੀ ਇਹੀ ਨੇ, ਪਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਧੋਤੀ ਲੰਗੜ ਪਹਿਨਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਛੱਡ ਸਕਦੇ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਜ਼ਰੂਰ ਛਕ ਲਵਾਂਗੇ। ਬੋਦਾ ਸਿਰ 'ਤੇ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਬੋਦਾ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰੱਖਾਂਗੇ, ਜਿਹੜਾ ਜਨੇਊ ਸਾਡੇ ਪਾਇਆ ਉਹ ਜਨੇਊ ਅਸੀਂ ਲਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਪਹਾੜੀ ਰਾਜਿਆਂ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਹਿੰਦੂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਿਹਾ ਜਿਹੜੇ ਕੱਟੜਪੰਥੀ ਕਹਾਉਂਦੇ ਸਨ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ,
पहाड़ी राजे हिंदुओं ने कहा गल सुन लो भाई साड़ी कान खोल के ये खंडे बाटे की पहुल है जी सबना एको छकई जाती है खंडे बाटे की बरकत है जी सबना एको छकई जाएगी एक तौड़ी के दो झटने हो सकते अमृत छकना ना छकना थोड़ी मर्जी रही इस गल तो पहाड़ी राजे सतगुरु पातशाह के नाल खार खान लग पे सन लड़ाइया शुरू हो गई सतगुरु पातशाह संगत बहरों बड़ी कीमती वस्तुआं लिया के गुरु घर भेट कर दिया सन एक संगत का भेट किया होया हाथी सतगुरु पातशाह जदों स्टेज ते बहिंदे ना के दीवान दे विच एक प्रसादी हाथी है उहदे मत्थे दे विच फूल है जां उहदी थोड़ी जी पूछ है जिहड़ी ओह चिट्टी है इहनूं प्रसादी हाथी कहा गया ਉਹ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜਦੋਂ ਇਸ ਸਟੇਜ ਤੇ ਅੱਗੇ ਬਹਿੰਦੇ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਸਾਦੀ ਹਾਥੀ ਸੀ ਉਹ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸੁੰਡ ਦੇ ਨਾਲ ਚੌਰ ਕਰਿਆ ਕਰਦਾ ਸੀ ਬੋਲੋ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਗੱਜ ਕੇ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਬੜੀਆਂ ਕੀਮਤੀ ਵਸਤੂਆਂ ਜਿਵੇਂ ਪਸ਼ਮੀਨੇ ਦੇ ਚੰਦੋਏ ਚਾਂਦਰੀਆਂ ਢਾਈ ਢਾਈ ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦੀਆਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਵਸਤੂਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦੀਆਂ ਭੇਟ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸੀ ਤੇ ਪਹਾੜੀ ਰਾਜਾ ਨੇ ਸੋਚਿਆ क्योंकि जेडे चुगलखोर होंगे ना वो जाके कन्न भर देंगे एक दूसरे की वह कहते गल सुन लो पहाड़ी राजे हो और तुसी अपने आप को राजे कहो ले हो वो तुसी राजे नहीं है राजे ते राजा तो गुरु गोबिंद सिंह है जेडियां वस्तुआं उहदे कोले ने तुहाडे कोले एक भी नहीं है कहिंदे उहदे कोले की वस्तुआं ने कहिंदे प्रसादी हाथी है जिहड़ा उहनूं सुण दे नाल चौर करदा है पांच कला शस्त्र है इन्हें इन्हें ढाई ढाई लख दियां साढ़े तीन तीन लख दे चंदोए चांदरियां ने तुहाडे कोल है कहन लगे नहीं फिर कहते आप करते हैं कि आप गुरु साहब जी तो बहाने के नाल मंगा लें भी साढ़े लड़के का विआह ते सानू वस्तुआं दित्तियां जाण हुण सतगुरु पातशाह जाणी जाण उन्हां दे भेजे हुए उन्हां दे अहलकार आए आके सतगुरु पातशाह जी तो वस्तुआं मंगनियां कीतियां ते सतगुरु पातशाह जी ने जवाब किहड़े ढंग नाल दिता कहण लगे गुरमुख प्यारियो जाके कह दिओ अपने राजां नूं ये जिहड़ियां वस्तुआं कीमती गुरु घर नूं ये संगतां ने दित्तियां होईयां भेट कीतियां होईयां ये असीं किसे नूं दे नहीं सकदे बोलो सारी संगत गज के सतनाम श्री वाहिगुरू इहनां गल्लां तों वी खार खाण लग पई मुकदी गल औरंगजेब वर्गें दे कन्न भर दिते कन्न भरे पर सतगुरु पातशाह ने कहिंदे 14 जंगां लड़ियां ने 13वीं जंग लड़ी है चमकौर दी 14वीं जंग लड़ी है मुकतसर साहब पर गुरु रूप प्यारी सत संगत जी हो 6-7 महीने आनंदपुर साहब नूं घेरा पाई रख्या मुगल फौजां ने पर सतगुरु पातशाह नूं जित नहीं सके सी आखिरकार औरंगजेब ने लिख के भेज दिता सी ओह किन्ना चिर हो गया तुहानूं जिंगीरा ते तनखाह खांदे नूं गुरु जी दा छोटा जिहा डेरा है तुसीं ओह खाली नहीं करवा सके होर की करोगे थोड़े जिहे समें दे अंदर गुरु जी दा डेरा खाली करवाउणा गुरु जी नूं जिंदा गिरफ्तार करना थोड़े दिनां दे अंदर जे ये काम ना होया ना तो समेत परिवार सजावां दित्तियां जाणगियां चलाक मना ने चलाकी सूझी ये कहन लगे आपां गुरु जी नूं जित नहीं सके फिर हुण आनंदपुर साहब का किला किवें खाली करवाईए परिवार समेत सजावां दित्तियां जाणगियां इन्हां ने एक थाली ली थाली दे विच आटे दियां गोवां बणा के रख लईआं कुरान शरीफ रख ली एक चिट्ठी रख ली ते गुरु जी दे पास मुल्ला मराणा काजियां नूं भेजिआ ते आई आके नमस्कारा करके कहन लगे सतगुरु पातशाह खिमल खिमला माफ करना असीं तुहानूं जित नहीं सके पर साडे ते तरस करो
हर रोज कि लड़ाई होंगी है साड़िया फौजा का नुकसान होंगे थोड़ा नहीं हो ठीक है असं थोड़ा जित नहीं सके खिमा करो माफ करो साढ़े तरस करो आ देखो औरंगजेब ने चिट्ठी लिख के भेज दी है सतगुरु पातशाह ने चिट्ठी पढ़ी यह कह लगे साढ़े तरस करो एक बार आनंदपुर साहब न खाली कर दे तो थोड़े न कोई लड़ाई झगड़ा नहीं होगा। धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी ने माता गुजरी जी के सलाह मशवरा किया तरस किया आनंदपुर साहब न छना मंजूर कर लिया 1761 बिक्रमी न कुछ परिवार समेत सतगुरु पातशाह अपने परिवार समेत आनंदपुर साहब के किले को आखिरी फतेह बुला के तुर चले कितने पहुंचे 1761 6 पौधी रात को सत का अगला दिन चढ़ना है कितने पहुंचे ने परिवार समेत सरसा नदी के कंढे ते कहिंदे उपरों बदलों की काली घटाशाही हुई है निक्की निक्की कड़ी वस रही है अमृत वेले जो पहुंचे ना सरसा नदी के कंढे ते कहिंदे बारिश होने के कारण उस नदी के बड़ा चढ़ाया होया यह सरसा नदी कहते हैं एक गल नोट करो एक गल नोट करो एक सरसा शहर नहीं है वो सिरसा शहर ससे नूं शहरी पिंड वो हरियाणे दे विच है सिरसा शहर जिहड़ी सरसा नदी है वह रोपड़ कोट की लगती है दास दर्शन करके आया हो पर असी भुलेखे के रह जाइए कि यह सरसा नहीं यह सिरसा शहर है तो वह सरसा नदी है जिते सतगुरु पातशाह जी के परिवार का विछोड़ा पिया पर आओ मैं इस तो अगे लंघ जावा इतने कहते परिवार का विछोड़ा पिया आसा जी की वार का कीर्तन भी होया उस सरसा नदी की कंढे ते अरदास गुजारी गई सतगुरु पातशाह ने पहला घोड़ा अपना सरसा नदी में खेल दिता मगर सारे सिंह ने घोड़े खेल दते परिवार का विछोड़ा पै गया पर इतिहासकार सच लिखते हैं कहते धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी कुछ सिंह समेत साहबजादा जी हर सिंह समेत सरसा नदी पार कर गए साहबजादा बाबा अजीत सिंह जी बाबा जीवन सिंह जी भाई उदय सिंह जी बैरी दल का राह रोकी खिले लड़ाई हो रही है पिछे बापू सोहन सिंह सीकल जी लिखते हैं कहना मैं इतिहास पढ़ रहा जो मैं इतिहास पढ़ रहा ना तो मेरी कलम रुक गई कहना कलम रुकी मैं सोच रहा एक पासे अमृतमय गुरबाणी का कीर्तन हो रहा तो दूसरे पासे कटावटी हो रही है लोथ उत्ते लोथ चढ़ रही है खून धरती लालो लाल हो रही है कहना मेरी कलम रुक गई अनोखा चंगा कहना पर सरसा नदी की भेट कई सिंह कई घोड़े कई ग्रंथ साहब उस सरसा नदी की भेट होए माता गुजरी जी छोटे साहबजादे नाल लैके सरसा नदी पार कर गए माता साहब कौर जी माता सुंदरी जी भाई मनी सिंह होरी वो सरसा नदी पार करके दिल्ली के रास्ते पै गए मुकदी गल सतगुरु पातशाह धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी सरसा नदी पार करके कहते चमकौर के नेड़े एक बाग दे विच उतरे चमकौर दे रहन वाला जट जिमीदार उहदा नाम इतिहासकारां ने लिखिया बुद्ध ही चाहता है वह आया सतगुरु पातशाह की चरण शरण के आके नमस्कारां कीतियां गल्लां बातां करता कहिंदा सतगुरु पातशाह मेरी बेनती है कि इत्थे बाहर रहने के बजाय साड़ी एक पिंड की नुक्कर ते कच्ची हवेली वेले मैं ते मेरा भरा चमकौरा साड़ी दोवां भरावां दी कच्ची हवेली वेले पई है चमकौरा मेरा भरा है जिस दे नाम ते पिंड वसिया होया चमकौर साहब सतगुरु पातशाह बुद्धी चंद दीआं बेनतीआं नूं प्रवान करदे होए जिवें कच्ची हवेली दे विच पहुंची है डेरे लाए ने मल के बैठे ने उस कच्ची हवेली नूं उस वंगे लिखी होईआं ने ना मेरे नाल दे साथी हे क्यों रहे
ਕਰੇਗੀ ਤਾਰ ਚਾਲੀ ਸਿੱਖ ਸੀ ਨਾਲ ਉਤਾਰ ਦੇ ਤਾਰ ਦੇ ਲਾਲ ਅਜੀਤ ਜੁਜਾਰ ਪਿੱਛੇ ਟਿੱਡੀ ਦਲ ਬੇ ਔੜਿਕਾ ਪਿੱਛੇ ਟਿੱਡੀ ਦਲ ਬੇ ਔੜਿਕਾ ਕਰਦਾ ਆ ਬੇ ਮਾਰੋ ਮਾਰ ਪੜ ਲੋ ਦੇ ਪੀਰ ਨੂੰ ਫੜ ਲੋ ਹਿੰਦ ਦੇ ਪੀਰ ਨੂੰ ਬੈਰੀ ਕਈ ਦਸੀ ਲਲਕਾਰ ਮੇਰੇ ਸਤਿਗੁਰ ਜਾਣੀ ਜਾਣਨੇ ਲਲਕਾਰ ਮੇਰੇ ਸਤਿਗੁਰ ਜਾਣੀ ਜਾਣਨੇ ਮੇਰੇ ਸਤਿਗੁਰ ਜਾਣੀ ਜਾਣ ਦਿੱਤਾ ਸਿੰਘਾਂ ਤਾਈ ਬਗਾਰ ਤਕੜੇ ਹੋ ਜੋ ਮੇਰੇ ਯੋਧਿਓ ਚੜਿਆ ਜੋਸ਼ ਕਾਲ ਸੇ ਪੰਥ ਨੂੰ ਮਾਰੀ ਸ਼ੇਰ ਵਾਂਗ ਬੰਬਕਾਰ ਕਿੰਦਰ ਸਿੰਘਾਂ ਵਿੱਚ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਦੇਣੀ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨੂੰ ਅਜਹਾਰ ਦੇਣੀ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨੂੰ ਅਜਹਾਰ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਬੋਲੇ ਜਾਂਦੀਆਂ ਬੇਨਤੀਆਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਦੇ ਹੋ ਉਸ ਕੱਚੀ ਹਵੇਲੀ ਨੂੰ ਭਾਗ ਲਾਉਣ ਚੱਲੇ ਉਸ ਕੱਚੀ ਹਵੇਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਤਾਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕੱਚੀ ਹਵੇਲੀ ਦੀ ਛੱਤ ਤੇ ਡਟ ਗਏ ਇਹਦੇ ਕਈ ਕਮਰੇ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ ਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਦੇ ਇਸ ਵੱਲੇ ਜਾਂਦੇ ਕਦੇ ਉਸ ਵੱਲੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਨਾਲ ਦੇ ਸਿੱਧਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਇਉਂ ਜਾਪਦਾ ਕਿ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਇਹ ਜਗ੍ਹਾ ਬੜੀ ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਦੇ ਇਸ ਵੱਲੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਕਦੇ ਉਸ ਵੱਲੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਹਾਂ ਗੁਰਮੁਖ ਪਿਆਰਿਓ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਜਗ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਕੱਲ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਸਿੱਖੀ ਦਾ ਇਮਤਿਹਾਨ ਹੋਣਾ ਹੈ ਕੱਲ ਨੂੰ ਪਰ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਤੇਰੀ ਸਤ ਸੰਗਤ ਜੀ ਉਹ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਪਰ ਰਾਤੋਂ ਰਾਤ 40 ਸਿੰਘਾਂ ਸਮੇਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਤੇ ਰਾਤੋਂ ਰਾਤ 10 ਲੱਖ ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਧ ਬਹਿਰੀ ਗੱਲ ਦੀਆਂ ਫੌਜਾਂ ਉਸ ਹਵੇਲੀ ਨੂੰ ਘੇਰਾਣ ਪਾਇਆ
जाली दे नारे लाते आ रहे हैं, पर सतगुरु पातशाह जी नाल सिंह थके टुटे हुए आराम कर रहे। सतगुरु पातशाह ने कहा गुरमुखो उठो जरा, ओ वेखो फौजा ही फौजा त्रैया। जो सतगुरु पातशाह की आवाज सुनी ना सिंह नाल दी नाल गुरु जी के प्यारे सिखां दे हाथ तलवारां दीआं मुठ्ठां ते चले गए, जकारे लाने शुरू कर दिते, नगारे बजाने शुरू कर दिते। ते कहा सतगुरु पातशाह की हुक्म है? धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी कहन लगे ठहरो, आउंदे सार वैरी दल दीआं फौजां ने ऐसा हमला बोलिया, पर अगो सतगुरु पातशाह जी हवेली की छत ते डटे हुए ने। सतगुरु पातशाह ने ते नाल दे सिखां ने ऐसी तीरां की झड़ी लाई जिहड़ियां मूहरलियां पलां सी ना फौजां दीआं सारे दीआं सारियां ढह ढेरी हो गईआं। बैरी दा भुलेखा दूर हो गया, पिछा नूं भजले नार खां वर्गिआं ने, मरदूत खां वर्गिआं ने कहा ओए किन्ना चिर हो गया तनखाह ते जगीरा खांदिआं नूं, अज समां बण के पिछा नूं भज लिओ। पिछा ना भजो, गुरु जी दे नाल सिंघ थोड़ी ने, गुरु जी नूं गिरफ्तार करना है। अगे होके हमला बोलो, हमला करो। कहने फिर वैरी दल दीआं फौजां हल्ला करन दे लई जदों अगे वधिआ ना, विच ते इह वी सोच रहे सी कहिंदे जां ते सूहे दी खबर झूठी है जां फिर सूहे दी खबर की सी कि गुरु जी दे नाल सिंघ थोड़े ही ने ते इहनां दा भुलेखा दूर हो गया। कहिंदे सूहे दी खबर इह सी कि गुरु जी दे नाल सिंघ थोड़े ने ते अपणियां फौजां दा इन्ना नुकसान हो गया ते सिंघ इक वी नहीं शहीद होया। कहिंदे फिर हुण सतगुरु पातशाह धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी कच्ची हवेली की छत ते डटे हुए ने। कहिंदे इन्हां ने फिर हल्ला बोलना कीता ते सोचा सोच रहे ने कि जां ते गुरु जी ने करामात नाल शहीद सिंघां दी फौज मुकवा ली ते इन्ना साडा नुकसान हो गया फौजां दा, पर इन्हां ने अपने फौजदारां नूं हलाशेरी दित्ती। नार खां वर्गिआं ने, मरदूत खां वर्गिआं ने, ख्वाजा खिजर खां वर्गिआं ने कहिण लगे तगड़े हो जाओ गुरु जी नूं जिंदा पकड़दा। पर उस वक्त कहिंदे आमो सामणे एक पासे 40 सिंघां दी फौज, एक पासे 10 लाख तों वी वध लिखदे ने। पर कहिंदे जदों दोबारा हमला बोलना कीता ना इन्हां ने, 8 सिंघां दा जथा निकलिया उस गढ़ी दे अंदरों, हजारां बैरियां दा खात्मा करदे होए शहीदियां प्राप्त कर दी। फिर सतगुरु पातशाह जी दा वड्डा साहिबजादा भावें पिछे लड़ लिया सी, बाबा जीवन सिंह जी, भाई उदय सिंह जी साहिबजादा, बाबा अजीत सिंह जी, भाई उदय सिंह जी ने कहा जीवन सिंह जी साहिबजादा नूं नाल लैके सरसा नदी पार करके गुरु साहिब जी नूं जा मिलो। साहिबजादा बाबा अजीत सिंह जी भी इत्थे पहुंच गया सी बैरी दल दीआं फौजां तों पहलां। पर आओ ध्यान देना, सतगुरु पातशाह उस हवेली दे विच डटे होए ने। कहिंदे 8000 वाहिगुरु 8 सिंघां दा जथा निकलिया, हजारां बैरियां दा खात्मा करदे होए शहीदियां प्राप्त कर गए। साहिबजादा बाबा अजीत सिंह जी अपने वीरां दी बहादुरी नूं तकदा होया तैयार प्रत्यार होया, तलवार चुकी। जदों तलवार चुकी ना छाला मारदा होया गुरु पिता दे सन्मुख आ खड़ा, कहन लगे पिता जी देखो मेरे वीरां दी एड्डी वड्डी बहादुरी आ ते मैनूं वी जंग विच जाण दी आग्या बख्शिश करो। सतगुरु पातशाह ने यह नहीं कहा तू नहीं जाना, अपने लाल दा मत्था चुमिया ते मुखों की फरमाया लाल अजीत सिंह। जिस दिन मैं अपने पिता नूं दिल्ली नूं तोरिया सी ना शीश लाउण दे लई, उस दिन मैं धर्मी पुत्र बनिया सी, अज मैं तैनूं जंग वल तुर के धर्मी पिता अखवाउणा चाहुंदा। बोलो सारी संगत गज के सतनाम श्री वाहिगुरु, अज मैं तैनूं जंग वाले तुर के धर्मी पिता अखवाउणा चाहुंदा। देखो पर कहिंदे अरदास कीती गई, अरदास होई, साहिबजादा
बाबा अजीत सिंह दे नाल शेर सिंह दा जथा तैयार होया। कहिंदे बाबा जीवन सिंह जी ने कहिंदे ते जिरा भी कीती, ठीक है जिन्ना चिर असी जिंदे हां उन्ना चिर साहिबजादे मैदाने जंग विच नहीं जाणगे। पर उस वक्त साहिबजादा बाबा अजीत सिंह जी नूं बाबा जीवन सिंह जी गेट नहीं खोल रहे सी। धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी ने कहा जीवन सिंह जी गेट खोल दिता जाए, जान दे उन्हां नूं। अरदासा सोधिया गया, कहिंदे जकारे वाले सिंह ने जकारे गजाई, नगारे वाले सिंह ने जकारे गजाए। साहिबजादा बाबा अजीत सिंह जी शेर सिंह दे नाल निकलिया, हजारां वैरियां दा खात्मा करदे हुए शहीदियां प्राप्त कर गए। छोटा साहिबजादा बाबा जुझार सिंह तैयार उभर तैयार होया, अपने पिता दे सन्मुखान खड़ा, तलवार नूं घुमाउंदा होया, छाला मारदा होया, आके कहन लगा पिता जी मैनू भी जंग विच जाण दी आग्या दित्ती जावे। पर उस वक्त धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी ने अपने लाल दा मत्था चुमिया ते गिट्ठ नाल छाती मिल ली। की कहा लाल जुझार सिंह, इन्नी जगह दे विच हजारां वैरियां दे तीर समा जाणगे। बोलो सारी संगत गज के सतनाम श्री अकाल। कोई ऐसा पिता है जो अपने पुत्र नूं कहे उत्थे जाके मर जा, उत्थे जाके शहीद हो जा? कोई नहीं कहिंदा। कोई ऐसा पुत्र है जो अपने पिता नूं कहे, अपने पुत्रां नूं कहे उत्थे जाके मर जा शहीद हो जा? कोई नहीं कहिंदा। पर इको एक धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी होए है जिन्होंने ये गल कही है, नहीं होर किसी ने कही नहीं। आओ ध्यान देना, इतिहासकार लिखते ने मत्था चूमिया गिठ नाल छाती मिली, इन्नी जगह दे विच हजारां वैरियां दे तीर समा जाणगे। जा पुत्रा जा। साहिबजादा बाबा जुझार सिंह जी थले उतरिया छत तों, ते फिर बाबा जीवन सिंह जी ने गेट नहीं खोलिया। फिर कहिंदे जिन्ना चिर असीं जिंदे हां उन्ना चिर साहिबजादे नहीं जाणगे। धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी ने फिर कहा कि बाबा जीवन सिंह जी गेट खोल दिता जाए, जान दिओ। छह सिंघां नाल ओह निकले, हजारां वैरियां दा खात्मा करदे हुए शहीदियां प्राप्त कर गए। मुक दी गल करां, 11 सिंह उस गढ़ी दे विच रह गए। भाई दया सिंह ने सतगुरु पातशाह नूं कहा कि सतगुरु पातशाह सही सलामत इस गढ़ी तों बाहर चले जाओ, हजारां सिंघ सज लवोंगे। जे इत्थे भाणा मन लिया फिर एक भी नहीं। सतगुरु पातशाह कह लगे नहीं नहीं दया सिंह जी, यह नहीं हो सकता, मैं तुहानूं कल्लिआं नूं छड्ड के चला जावां, यह नहीं हो सकता। नाले इस जगह तों चंगी पवित्र जगह शहीद होने वास्ते मैनूं कहड़ी लभेगी, मैं नहीं जाना चाहुंदा। सारे सिंह इकट्ठे होके आ गए कि सतगुरु पातशाह पहला खालसा पंथ ने तुहानूं बेनती कीती है ते हुण खालसा पंथ हुकम करदा है इहनूं मनणा जां ना मनणा तुहाडी मर्जी रही, इहनूं मनणा ना मनणा तुहाडी मर्जी रही। हुण खालसा पंथ दे हुकम दी लंघणा कर नहीं सकदे सी सतगुरु पातशाह। पर आओ ध्यान देणा, उस वक्त गुरु नूं तेरी सतसंगत जीओ सतगुरु पातशाह जी ने हाथ जोड़े कहा मैनू खालसा पंथ का हुक्म मंजूर है पर मेरी एक शर्त है। सिंघां ने कहा कि शर्त है सतगुरु पातशाह? मेरी शर्त यह है मैं चला जरूर जावगा इतों पर मैं चुप चाप नहीं जावगा, बैरी दल दिया फौजा को ललकार के जावगा। पर उस वक्त कहते सिंघां ने कहा सतगुरु पातशाह शर्त सानू मंजूर है। तैयारी की गई, तीन सिंह की तैयारी हुई, भाई दया सिंह, भाई मान सिंह, भाई धर्म सिंह। तो सतगुरु पातशाह ने तैयारी की। गर्मियों के महीने शिवदे वाल एक बड़ा तारा दिसदा है, उस तारे वाल इशारा करते हुए सतगुरु पातशाह ने कहा कि गुरमुख प्यारिओ 10 लाख वरी की फौज के घेरे तो जे आप बाहर हो गए घेरा पार करके तारे की सेध नूं मिलना जिथे भी मिलना। सिंह ने कहा सतगुरु पातशाह ठीक है, तेन बजाइया तालियां, तैयारी हो गई।
कलगी तोड़ा भाई संत सिंह जी नूं दिता गया, गुरबख्श सिंह जी नूं सारी जिम्मेवारी सौंपी गई। पर इतिहास करके लिखते ने कहते सतगुरु पातशाह जी ने तीन बजाइया तालियां, हिंदुआ का पीर सिखा का गुरु जा रहा है, जिस विच जुरत है, ताकत है, हिम्मत है, रोक के विखावो। पर रोके कहना माई दे लाल नूं, आओ जिवें सतगुरु पातशाह तीन तालियां बजा के मुगल फौजां नूं ललकार के उस कच्ची हवेली दे विचों निकल रहे हैं। उस वेले लिखी हुई लाइनां मेरे नाल दे साथी हे क्यों ਕਹਿੰਦੇ ਜੰਗ ਦੇ ਜਦੋਂ ਅੱਧ ਵਿਚਕਾਰ ਗਏ ਨਾ
ते पिछे दया सिंह जी आ रहे। दया सिंह ने आवाज दिती के सतगुरु पातशाह जरा रुकना। सतगुरु पातशाह ने पिछे मुड़ के देखिया, दया सिंह बैठ गया, पर गुरु रूप करी साध संगत जी आवाज दिती। सतगुरु पातशाह ने कहा, दया सिंह जी की गल है, आओ उठ के तुरिया हो, समा ही नहीं अपने कोल। दया सिंह कह सतगुरु पातशाह आडे लाला ने जिगर के लाशा के टुकड़े कर करके खलारे पे ने, इन्होंने मुख नंगे पे ने, तुहाडा हुक्म होवे मैं मुख ना कज देवा। सतगुरु पातशाह कहन लगे, नहीं दया सिंह जी ये कम ना कर देनी, आ जिन्हें मैदान जंग के पे ना ये सारे मेरे जिगर के टुकड़े हैं, सारे वास्ते है, पर मैनू कोई इतराज नहीं, पर देखी कितने गलती कर दे। सदा की नींद सौ चुके ने, गूढ़ी नींद सौ चुके ने, पर गुरु रूप प्यारी साध संगत जी ध्यान देना। कह लगे इन्होंने नींद बिघन ना पा देना, इतने सतगुरु पातशाह को समा है नहीं सी, पर कवि की कलम की कल्पना है। उस वक्त सतगुरु पातशाह ते दया सिंह के सवाल से जवाब दिखाया, आओ ध्यान देना। सतगुरु पातशाह ने जो दया सिंह की आवाज सुनी ना, कि सतगुरु पातशाह ने कहा, दया सिंह जी ये सदा की नींद सौ चुके ने, इन्हों की नींद बिघन ना पा दे, पर आओ दया सिंह के सवाल का जवाब धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी जिवें दे रहे हैं, उस वे दे लिखी हुई पंक्तियां मेरे नाल दे साथी यो हो जाते हैं। वातावरण किदां दा सी, बदलां दी काली घटाशाही होई है, निक्की निक्की कणी पै रही सी। शहर लिखदा है, बदलां चों बिजली झमके पई सी मारदी, होई रुशनाई जा सुनहरी जही तार दी, दया सिंह बल्ले निगाह गई जात तार दी, ओ गोदी विच लोथ लैके जिवें बैठा सी जुझार दी, मौत दे नशे च उते जिंदगी सी झूमदी, दया सिंह बोले लाश तक के मासूम दी, दया सिंह बोले लाश तक के मासूम दी। दया सिंह दे सवाल का जवाब धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी फिर क्यों दे सन। जवानी पुत मर जे चढ़ती
लड़ती जवानी पुत मर जे मापिया की सुनी जाती ताई ना दया सिंह वेखी मेरे पुत नू कुड़ी नींद सुते नू जगाई ना दया सिंह कट्टे जेकर खून जोद ढोल के जेकर खून जोद ढोल के मौत मूरे कर दे मनाई ना दया सिंह वेखी मेरे पुत नू कुड़ी नींद सुते नू जगाई ना लगा होया पादशाह तू पिछे केड़ी गल दे पुत्रां दी पीड़ता कहना पशु ते पंछी भी नहीं चलते पुत्रां दी पीड़ता पशु ते पंछी भी नहीं चलते एक सवाल और कर दिता की कहना है पग ला के शीश दी दो टोट के बना लवां पग ला के शीश दी दो टोट के बना लवां हुकम होवे तुहाडा सच्चे पातशाह कहना मैं दोहां दे शरीरों ते ना पा देवा जे तुहाडा हुक्म होवे मैं दोहां दे शरीरों ते ना पा देवा सतगुरु पातशाह कहन लगे नहीं आल थके तुरिया समा है नहीं उस वेले पंगदिया इन सब
वांग कर लाके अज लोके कूंजा वांग कर लाके अज लोके ऐवे नहीं दशमेश नू याद कर दे उता हर वेले ए हो आखदा सी मेरे मालका पूरी फरियाद कर दे ले ले बाप मेरा ले ले पिता मेरा ते मेरा वक्त करे बर्बाद कर गए अचुन ले नोहा देना परवार मेरा आ मेरे देश नु है पर याद कर दे मेरे देश नु है पर याद कर दे अरदास सीख लो गया कर अरदास सीख लो गया सारा ही बकाया सिरों तार के आज मैं सुरखरू हो गया आज मैं सुरखरू हो गया मेला पीनू पलाई ना दया सिंह बेखी मेरे पुत नू कुड़ी नींद सुते नू जगाई ना ओ रब नाल गल्ला कर लैण दे रब नाल गल्ला कर लैण दे तेरी नींद च बिगण की ते पाई ना नींद च बिगण की ते पाई ना दया सिंह का बेकी मेरे पुत नू पूरी नींद सुते नू जगाई ना गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी दया सिंह दे सवाल ना जवाब देंदे हुए 10 लाख वैरी दी फौज दा घेरा पार करके आओ गुरु नू प्यारी सत्संग जीओ साढ़े बहुत ही सत्कार योग सम्मान योग साड़ी भैन हरमीत कौर जी खालसा साहब पहुंच चुके हैं पर गुरु रूप प्यारी साध संग जीओ साढ़े गुरु साहबां का एक ऐसा इतिहास है ये मुकण वाली चीज नहीं है जे कह लिए जो दो चार दिन के मुक जू दो चार महीनों के मुक जू खर जा बने पहले ना चेक कर जा वाहगुरु भावें दो चार साल करिए मुकण वाली चीज़ नहीं तो जिंदगी भर तक मुकण वाला इतिहास इतों की सतगुरु पातशाह होंगे हुए रायकोट कोट कपूरा लखी जंगल मुकतसर साहब तलवंडी साबो होंगे हुए पर गुरु रूप प्यारी साध संग जी सतगुरु पातशाह नदेड़ पहुंचे इतने जाके गुरु रूप प्यारी साध संग जीओ आदि गुरु ग्रंथ संबंधी भीड़ नू गुरियाई बख्शिश की मैं पांच सत मिनटों के समाप्ति कर जानी है गुरु रूप प्यारी साध संग जीओ अमृत छकना अज साडे लई जरूरी है साडे वड्डियां दा फरमान है पर असी धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज की गल कर लीए जदों सतगुरु पातशाह जी दे एक मुसलमान ने खंजर मारिया होया बखी दे विच अंतड़ियां चीरिया गई जिगर चीरिया गया सी पर कुछ दिनों बाद कहते सतगुरु पातशाह ठीक हो गए बहादुर शाह उस वक्त धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज की मदद दे नाल हिंदुस्तान का बादशाह बनिया सी पर वह भी उत्थे पहुंचा होया गुरु रूप प्यारी साध संगत जी ध्यान देना जो मलम पट्टी करने लिए आया ना डॉक्टर तो सतगुरु पातशाह ने कहा डॉक्टर साहब छोड़ो मलम पट्टी का ख्याल साढ़े हम सचखंड वाल जाने तैयारी है संगतों के बराग आ गया
कि सतगुरु पातशाह आप तो फिर चले हो सचखंड साहब चले जाओगे तो सानू किसने लड़ ला के जाओगे। धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी ने कहा दया सिंह जी सचखंड साहब चो आदि गुरु ग्रंथ की बीड़ लो बीड़ लाया सतगुरु पातशाह उठे अमृत कसा लाया हर रोज अमृत वेले केसी इनान कर दी सी सतगुरु पातशाह कमर कसा लाया आदि गुरु ग्रंथ साहब की बीड़ लिया है कमर कसा लाया सतगुरु पातशाह ने पंज परिक्रमा कीतियां केसर का तिलक लाया पंज पैसे अनारियल मत्था टेकिया आवाज आई आख्या भई अकाल की तवे चलायो पंथ सम सिखण को हुक्म है गुरु मान्यो ग्रंथ तत्क सुधी पंज 1765 विक्रमी 7 अक्तूबर 1708 ईस्वी नूं सतगुरु पातशाह जी सानू आदि गुरु ग्रंथ साहब की भीड़ दे लड़ ला के ज्योति जोत समा गए। बोलो सारी संगत गज के सतनाम सुन लगे पर सिखा ने पूछा सतगुरु पातशाह कोई होर उपदेश धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी ने कहा सी कि गुरमुख प्यारे हो अज तो बाद साढ़े तो बाद जे साढ़े गुरु सब हैं शब्द गुरु आदि गुरु ग्रंथ साहब महाराज की भीड़ है शब्द गुरु है साडा अज तो बाद देहधारी गुरु कोई नहीं होगा किसी नूं देहधारी गुरु नहीं मनना मड़िया मसाणा ते नहीं जाना पर अज असी माफ करियो ताकि तबीतां दे विच फसे होए आ जे किते कह देना टेंशन दे नाल आदमी दा दिमाग हिल जांदा जां किसे भैण दा दिमाग हिल जांदा सेंटर च नहीं जांदा उस वक्त फिर असी की कहने इन तो फलाना च मड़ गया अपना दादे की जोत नहीं लाई ओदा सूट नहीं दिता ओदे पंज कपड़े नहीं पर गुरु नूं प्यारी सत संगत जीओ गुरबाणी इन्हां चीज़ां दा खंडन करदी है ताकि तबीतां दे कोले कदे जाके पुछ के वेखियो जे तुसीं पुछ लैणा वी इह तुसीं कित्थों बणा के दिंदे सानूं पता की कहूं इह तुहानूं असीं आदि गुरु ग्रंथ साहिब दी भीड़ दे विच्चों शब्द दिंदे आ होर नहीं कितों दिंदे पर एक बारी की गल मैं सुना जावां थोड़ी जी गुरु अंगद देव पातशाह जी का नाम से पहला लहना उहदा पिता से फेरू मल वो देवी वैष्णो का पुजारी मतलब श्रद्धालु से अपने पिंडों जथा लेके जाया करता उस तो बाद भाई लहना जान लग पिया ते किसे गुरमुख प्यारे सिख तो भाई जोत जी पासों भाई लहने ने गुरबाणी सुनी ते उन्हों कह लगा गुरमुख प्यारा किन्हां दी बाणी पढ़ रहे हैं मन नूं शांति आ गई भाई जोत जी ने दसिया कि गुरमुख प्यारिया ये बाणी मैं पढ़ रहा धन गुरु नानक पातशाह की जिहड़ी सुनने दे नाल तेरे मन नूं शांति आई है। बोलो सारी संगत गज के सतनाम सुन लगी उन्हें फिर अपने जथे नूं जदों लैके जाणा सी ना वैष्णो देवी नूं ते अपने जथे नूं कहण लगा कहिंदा ऐतका पहला गुरु नानक पातशाह दे दर्शन करके आपां फिर जाणा मैं मुकदी गल करां समां हो गया ध्यान देना भाई लहना उत्थे पहुंच गया धन गुरु नानक पातशाह जी दे दरबार दे विच जणे ही उत्थे रात कट्टी जदों रात कट्टी अमृत वेला होया अमृत वेले उठिया भाई लहना इशनान पानी करन जा रहा सी धन गुरु नानक पातशाह दे दरबार दे विच दी ते अगे ना वैष्णो देवी झाड़ू लाई जांदी जदों कोल दी लंघण लगा ना लहना ते इहने इस बीबी वल तकिया पछाण कीती वैष्णो देवी इत्थे झाड़ू ला रही है कहिंदा माता तू कहिंदी चुप कर लैणे आ जिहड़ा मैं संगतां नूं दिने नामदान दिन्नी आ ना ਉਹ ਮੈਂ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲਿਜਾ ਕੇ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾ ਰੌਲਾ ਨਾ ਪਾਈ ਬੋਲੋ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਗੱਜ ਕੇ ਸਤਨਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਫਿਰ ਲੈਣੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵਿਚੋਲਾ ਪਾਉਣ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਹੈ ਫਿਰ ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਕਿਉਂ ਨਾ ਗੁਰੂ ਦੇ ਲੜ ਲੱਗ ਜਾਈਏ ਸਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਚੱਕਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿਸੇ ਮੜੀਆਂ ਮਸਾਣੀਆਂ 'ਤੇ ਜਾਣਾ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰਸਿੱਖ ਹੈ ਉਹ ਕਿਸੇ ਮੜੀ ਮਸਾਣੀ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾਊਗਾ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਦੇ ਪਿਆਰ ਵਾਲਾ ਸਿੱਖ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੰਨਦਾ ਹੈ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੂੰ ਮੰਨਦਾ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਗੁਰਬਾਣੀ ਹੈ ਪਾਪ ਪਖੰਡਾਂ ਦਾ ਪਾ ਜੋ ਵੇੜਦੀ ਹੈ ਦੁੱਖਾਂ ਕਲੇਸ਼ਾਂ ਪਾਪਾਂ ਦਾ ਨਾਸ਼ ਕਰਦੀ ਹੈ ਪਰ ਆਓ ਅੱਜ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਣ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਲੋੜ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਭਰਮਾਂ ਵਹਿਮਾਂ ਚੋਂ ਨਿਕਲਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਤਲਵਾਰ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਸਗੋਂ ਰਬਾਬ ਦੀ ਤਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਕੀਤਾ ਇਹਨਾਂ ਭਰਮਾਂ ਵਹਿਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢਿਆ
पर असी फिर भी होर पासे तुरे फिरदे आ, कदे उत्थे जे मत्था टेक लिया जाके मणि मसाड़ी ते, कदे उत्थे जे टेक लिया, पर सानू ओह टासरा कित्थों मिलदा? निमाणे दे मां, नेताणे दे तां, नोटियां दे ओट, न्यासरियां दे आसरे, इस दर तों सानू दुध मंगिया दुध मिलदा है, पुत मंगिया पुत्र मिलदा, धन मंगिया धन मिलदा, फिर भी असी होर दरां ते ठोकरां खाणे फिरदे आ। आओ माफ करियो, अमृत छकीए गुरु वाले बोले, आए ऐतवार वाले दिन, नोट करन वाली गल, आए ऐतवार वाले दिन तख श्री दमदमा साहब साबो की तलवंडी विखे पंज प्यारे सिंह सभना वालों खंडे बाटे का अमृत तैयार किया जाता है। किसी भैन भरा ने अमृत छकना हो, अमृत की दात लेनी हो, गुरु घर के हेड ग्रंथी साहब मुख सेवादार बाबा राजवीर सिंह जी को अपना नाम नोट करवाए, तुहानू आपे लैके जाणगे। पर गुरु रूप तेरी साध संगत जीओ, मस्या वाले दिन भी खंडे बाटे का अमृत तैयार किया जाता है। जे तुसी कहोगे कि इस स्थान ते इस गुरद्वारा साहब अमृत छकाया जाए, तुसी प्रोग्राम रख लियो, साढ़े नाल संपर्क कर लियो, असी इत्थे साढ़े वड्डे अफसरां नूं मिलके उन्हां तों इस चीज़ की मंग कर लवांगे ते अपने अमृत संचार रखा जाएगा, नेड़ले पिंड च प्रचार हो जाएगा। ते जिहड़ा इत्थे अमृत छकाया जाएगा वह संगतां नूं ककार भरी दित्ते जाए। पर गुरु रूप प्यारी साध संगत जीओ, आओ अमृत छकण की लोड़ है। तो मैं एक होर बेनती करा संगतां नूं, आ जिहड़ियां साडियां ढूईयां दुखदियां ने, गोडे दुखदे ने, गिट्टे दुखदे ने, ये क्यों दुखदे ने? साडे घरां दे विच बाणी का प्रताप नहीं है, गुरबाणी नहीं पढ़ी जाती, जपजी साहब का पाठ नहीं होता, आ जिहड़े साडे ढूईयां गोडे दुखदे आ, घरां दे विच कलेश है, हर रोज कलेश हुंदा घर दे विच, क्यों? सस नौ नूं नहीं चाहुंदी ते नौ सस नूं नहीं चाहुंदी। जे साडे घरे गुरबाणी का जाप होवे, गुरबाणी का प्रताप होवे, फिर साडे घरे दुख कलेश भी नहीं आउणगे ते कलेश भी मिट जाएगा। ये दुखां कलेशां पापां का नाश करदी आ। आओ गुरबाणी पढ़िया करिए, अमृत छकीए गुरु वाले बणीए, इन्हां कुछ कोल देखे मैं चाहवांगे। बाहरों आईया संगतां, लाखां नवासी संगतां दा तहे दिल तों धन्नवाद, इस नगर दीआं संगतां दा तहे दिल तों धन्नवाद, पंचायत दा तहे दिल तों धन्नवाद, गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी का तहे दिल तों धन्नवाद, साढ़े वीर तरसेम सिंह जी मुख सेवादार उन्हां दा तहे दिल तों धन्नवाद, गुरु घर दे हैड ग्रंथी साहब बाबा राजवीर सिंह बड़ी शुद्ध गुरबाणी पढ़न वाले उन्हों का भी तय रोकने बाद धन्यवाद करते हैं। गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी का जिन्होंने सानू इतने स्पैशल बुलाया, आ रब वर्गिया संगतों के दर्शन करवाए, सतगुरु पातशाह कृपा करम। आओ गुरु रूप प्यारी साध संगत जीओ, पठानकोट तय दलो धन्यवाद महाराज जी का, जिन्हों की छत्रशाह हेठ संगत दाजरियां भरिया, धन्यवाद करदा मैं उस परिवार का, सरदार गुरजीत सिंह जी, उन्हों का लड़का रुपिंदर सिंह जी, उन्होंने रिश्तेदार आए हुए साढ़े इलाके के विचों माणक जी, उन्होंने तहे दिल धन्यवाद करते हैं जिन्होंने साड़ी कनों मनों तीन दिन सेवा की, प्रशादा पानी लंगर पानी उन्होंने छकाया। सतगुरु पातशाह कृपा कर, चढ़दियां कलां तिलकण हर वधावन पते बख्शिश कर, सारिया संगतां नूं सतगुरु पातशाह प्यार अते इतफाक बख्शिश कर। एक बारी फिर सारिया संगतां गज वज के फते बुलायो, बोलो जी वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की